हेलो फ्रेंड्स, ये डंप ट्रक है बेल का। B50 टन का है। इसमें 2 हाइड्रोलिक सिलेंडर रहते हैं बॉडी उठाने के लिए। और ये इसका आगे का, ये पीछे का डिफरेंशियल 6x6 है। इसमें हाइड्रोलिक ब्रेक सिस्टम और एयर पार्किंग ब्रेक का सिस्टम है। ये इसका पार्किंग ब्रेक का डिस्क का सिस्टम है। और ये इसका 4x4 का है, 6x6। उसमें बैलेंसिंग रोड लगा हुआ है और उसमें